हेलो दोस्तों, आज हम HP 15 AC का लैपटॉप है जिसमें हम SSD और रैम अपग्रेड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम सबसे पहले हटा दिया हूँ और आराम से आप इजी तरीके से इसका फ्लिप हटाइए। और सबसे पहले हम रैम लगाएंगे। और देखिए दोस्तों, रैम का देखिए स्लॉट दिया रहता है, पहले सब डाल के और दबा दीजिए, पिन पे हो जाकर अपना बैठ जाएगा। रैम इसी तरह लगाया जाता है। अब हम हार्ड डिस्क को रिप्लेस करेंगे और उसकी जगह SSD डालेंगे। तो SSD है फॉक्सीन का, और हमने अनबॉक्सिंग कर लिया है। और अब इसको हार्ड डिस्क की जगह लगाएंगे, हार्ड डिस्क का कवर निकालेंगे। तो 4 ठो स्क्रू होता है। आपको ये स्क्रू सबसे मोर इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि ये स्क्रू मिलता नहीं है। तो आपको इसको बचा के रखना है, स्क्रू को अगर लगाना है तो आप स्क्रू है जो कि हमने इसको खोल दिया हूँ। अब ये है SSD और स्क्रू आप कवर के साथ टाइट कर दीजिए। आप लोग देख लीजिए ढीला तो नहीं है। तो अब हम मदरबोर्ड कनेक्टर लगाएंगे और मदरबोर्ड में आराम से हार्ड डिस्क वाला स्क्रू लगा देंगे। ये हो गया हमारा मदरबोर्ड वाला काम फाइनल। स्क्रू टाइट करने के बाद अब हम पीछे का फ्लिप लगाएंगे और देख लीजिए इधर उधर कोई स्क्रू का फ्लिप बढ़िया से बैठाएंगे और सही से बैठा लीजिए, कहीं उठे ना। और उसके बाद स्क्रू टाइट कर देंगे। टाइट कर दिए हैं दोस्तों, और अब हम विंडो पे 10 इंस्टॉल करेंगे। 8 GB रैम जो कि इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो ये प्रोसेसिंग हो गया दोस्तों, गेट द रेडी। और उसके बाद विंडो खुलेगा। लैंग्वेज वगैरह कंट्री वंट्री सेलेक्ट करेंगे और टाइम डेट सेट करेंगे और ये आगे बढ़ जाएंगे, विंडो खुल जाएगा। का नाम देना है, जो भी आप नाम देना चाहते हैं, जो भी अपना नाम या कंट्री का। और अब लैपटॉप फाइनल भी हो गया। आप बता दीजिए। ठीक है, इनका देखिए गाइस सब शो कर रहा है। ये भैया हैं। अच्छा भैया, ये आपको कैसा लगा? मतलब आपका फास्ट हो गया है कि नहीं? बहुत ज़्यादा ही फास्ट हो गया। और जो भी लैपटॉप में बहुत स्लो चल रहा था, बहुत फास्ट हो गया। जैसे भी बहुत अच्छे से काम करें, इन्होंने बहुत अच्छा काम किया और अच्छे से लगाया। थैंक यू भैया। हेलो गाइस, ये हमने मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड किया हूँ, तो इसीलिए बैकग्राउंड में बहुत सारे आवाज़ें आ रही हैं और हाथ मेरा हिल रहा है। तो फर्स्ट तो अगर आप इस वीडियो से अगर कुछ भी सीखे हैं